डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा आदल अली वर्ग शाहिद हुसैन। आदल बेटा रेडी हैं तो आ जाए आप। शाबाश, आपकी पिछली दफ़ा बड़ी अच्छी स्पीड थी, उम्मीद है कि और आपने ग्रो किया होगा। एक सवाल मैंने आपसे पूछना है, मुझे ये बताएं कि इन पेज किस कंपनी ने इन्वेंट किया और कब लॉन्च किया है? इन पेज इंडिया की कंपनी ने शाबाश, वेरी गुड। बैठे जी, ठीक है जी, आप फरमाएं आदल जो है वो क्या स्कोर हमें देता है। आदल की है जी टॉप। लॉन्ग पर आप प्रैक्टिस करेंगे बेटा, लॉन्ग। शाबाश शाबाश आदल, वेरी गुड। चुप करो भैया, और जूम कर थोड़ा क्लियर नजर आना चाहिए। अगे नहीं सर जी आ गई है स्पीड आदल भाई की। अच्छा जी, क्या स्कोर है जी, मुझे पहले बता दें। 57, वेरी गुड। तो जी मिस्टेक है 57, ये मुझे आपने पहले भी टेस्ट दिया था, जो वीडियोस आए हुए थे उसमें 54 था। इसका मतलब है कि इसमें तो ग्रो किया था आपने। मुझे तो बताएं मिस्टेक्स क्या है। 22 मिस्टेक्स हैं और शाबाश। क्या पहले से बेहतर है, पहले टेस्ट होम रो से बेहतर नहीं है, तो ये हम जो है पहली टेस्ट करके ठीक है। बुक ले लें आप बेटा, शाबाश भाई मेरे को बेटा पूछना 50 से ऊपर है, 55 से ऊपर है, तो ये अच्छी स्पीड नहीं है। शाबाश जी, थैंक यू जी।